एनिमल मूवी की फनी मिस्टेक पार्ट 7। नहीं थाला फॉर ए रीजन। ओके तो तुम सबसे पहले एनिमल मूवी का ये सीन देखो, जहाँ जब रणवीर यहाँ से जंप कर रहा होता है तो लिटरली यहाँ इसके पीछे कोई नहीं होता, लेकिन जस्ट इसके अगले गेट में पता नहीं ये बंदा कहाँ से प्रकट होकर रणवीर का हाथ पकड़ लेता है। नेक्स्ट तुम इस फिल्म का ये सीन देखो, जहाँ रणविजय लिटरली इस बंदी को ये कहकर सेट कर लेता है कि उसका पिछवाड़ा काफी बड़ा है तो वो हेल्दी बच्चा पैदा करेगी। और हैरान करने वाली बात तो ये है कि रणविजय की इस बात से ये बंदी इंप्रेस होकर अपनी ऑलरेडी हुई एंगेजमेंट को तोड़कर इसके साथ निकल भी जाती है। और या तुम्हें अब लग रहा होगा कि रणविजय सीधे ले जाकर इससे पहले शादी करेगा, लेकिन नहीं, ये बंदा डायरेक्ट उसे अपने कैसे प्राइवेट जेट में ले जाता है, जय इसने ऑलरेडी गद्दे फद्दे बिछाकर अपना पूरा जुगाड़ किया हुआ है। भाई संदीप रेड्डी वांगा, तुमने क्या सोचकर इस रणविजय का कैरेक्टर लिखा था? देखो देखो, दरिंदगी चेहरे से टपक